हेलो एंड वेलकम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम बात करने वाले हैं स्क्रैप बोर्ड के बारे में। तो स्क्रैप बोर्ड आप देख सकते हैं फ्रेश कंडीशन में मेरे पास V11Y11 है, Y95 फ्रेश कंडीशन में। ओप्पो A3s, Vivo V11 Pro देख सकते हैं, 5i, Realme 5i बिल्कुल न्यू कंडीशन में अनटच बोर्ड है। ठीक है, Y2 अनटच बोर्ड फ्रेश कंडीशन, पतरा उतरा भी नहीं उठा हुआ। वो Y20 देख सकते हैं कंडीशन आप। ओप्पो A5, Mi Note 6 Pro, Realme 2 फ्रेश कंडीशन, एक भी पतरा नहीं उतरा। 90 ओप्पो A5 देख सकते हैं फुल्ली न्यू कंडीशन में। शॉपिंग भी कर सकते हैं आप। और स्क्रैप बोर्ड हर एक IC इसमें का पावर IC सब काम का है। Y53 देख सकते हैं बोर्ड, ये एकदम चीप रेट में मिलेगा आपको। Vivo VMS देख सकते हैं, एकदम फ्रेश बोर्ड है, फ्रेश। Mi T1 5G, i9 पावर देख सकते हैं आप। S7 बिल्कुल न्यू कंडीशन में, ये इधर भी है। ये सब Realme 2 A3s, ठीक है, A5 ओप्पो A5 ये सब मॉडल है। ये Note 4 है, ठीक है। फिर बिल्कुल न्यू कंडीशन में आप मिनिमम 5 पीस भी ऑर्डर कर सकते हैं। और आपको ओनली रेट पड़ जाएगा ये सब का 120 रुपया, 130 रुपया। ये सब का 120 से 130 में। ज़्यादा क्वांटिटी मिलेंगे तो कम भी हो जाएगा आपको। और इधर भी देख सकते हैं, ये सब भी 140 रुपये का पड़ता है। ये सब ओनली 70 रुपया 80 रुपये में मिल जाएगा आपको। इधर भी बोर्ड है, इधर भी है और इधर भी है, सब न्यू कंडीशन में है, अनटच बोर्ड है। ठीक है, जिसको भी चाहिए व्हाट्सएप पे कांटेक्ट करें और मैसेज करें। मिनिमम 5 पीस ऑर्डर, 1-2 वाले ना। ये न्यू मॉडल है, इसमें 9 Pro, Note 8 Pro, Note 10 Pro ये सब मॉडल है। जितना भी न्यू मॉडल है सब इसमें, ठीक है, देख सकते हैं।